जय श्री राम मित्रों, मैं आप लोग के लिए आज एक बहुत ही बढ़िया नुस्खा लेके आया हूँ, जो कि है सूखी खांसी का। तो मित्रों, ये सूखी खांसी को दूर करने के लिए बहुत ही बढ़िया नुस्खा है। ये सूखी खांसी जो होती है वो हमारे कंठ में लगता है कि कोई पत्ता जैसा कोई चिपक सा गया है, और उसके कारण हमें वो सूखी खांसी होती है। तो मित्रों, इसी को दूर करने के लिए हमें 3 चीज़ की आवश्यकता पड़ती है। जैसे ये विक्स की गोली है, ये विक्स की गोली, और ये कुछ लौंग के दाने और गुनगुने पानी। मित्रों, जब भी हमें सूखी खांसी आए और हम खांसते खांसते पूरा बेचैन हो जाए, तो हमें कुछ नहीं करना है। बस इस विक्स की गोली को, एक गोली को यूँ फाड़ना है और इसको अपने मुंह के अंदर रख लेना है, और इसको धीरे धीरे चूसना है, और इसका जो रस आएगा उस रस को धीरे धीरे अंदर घोटना है। अब मित्रों, ये आप जैसे जैसे अंदर इसको घोटते जाएंगे, वैसे वैसे जो आपकी सूखी खांसी होती है वो आपकी खांसी कम होती जाएगी, और ये टॉफ़ी ख़त्म होते होते आपकी खांसी 80 से 90% तक कम हो जाएगी। और जब ये टॉफ़ी जब ख़त्म हो जाए, तो मित्रों, ये गुनगुने पानी है। इस पानी को धीरे धीरे इसको पीना है, बहुत धीरे धीरे इसको पीना है। और उसके बाद ये लौंग है, इस लौंग के 5 दाने, 1 2 3 4 5, ये 5 दाने को 1 कप पानी में, ये 5 दाने को 1 कप पानी में डाल के इसको तब तक उबालना है जब तक कि उस पानी का रंग सुनहरा ना हो जाए और वो आधा कप ना हो जाए। और मित्रों, जब ये आधा कप हो जाए तो उसको कप में छान के और उस पानी को धीरे धीरे पीना है। मित्रों, ये हमारा आपसे गारंटी है कि आपकी ये सूखी खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। तो मित्रों, एक बार इस नुस्खे को बना के अपने घर में ज़रूर आजमाएं, और अपने घर के सदस्य को भी इसके बारे में बताएं। अगर उसको भी सूखी खांसी होती है, उन सभी को भी अगर होती है, तो कृपया करके उनको भी इस नुस्खे के बारे में बताएं और इसका फ़ायदा उठाएं। धन्यवाद मित्रों।